क्या है? ओह, बुलडोजर। ये तो बुलडोजर है बच्चों, पीला कलर का है। बाबा करीब का बुलडोजर है ये तो बच्चों। ओह, ये तो टूट गया। चलो इसको बनाते हैं। ओह, ये तो बुलडोजर के बहुत सारे पार्ट्स हैं। लगता है इन्हीं को जोड़ के बनाना पड़ेगा। चलो शुरू करते हैं। पहले क्या जोड़ूं बच्चों, बताओ बताओ। चलो इंजन जोड़ता हूँ। ओहो, कहाँ लगेगा ये? ओह नो, यहाँ पे भी नहीं लग रहा है। चलो यहाँ ट्राई करते हैं इस बार। ओहो, लग गया। वाह, अभी एग्जॉस्ट को जोड़ते हैं। ओह, यहाँ भी नहीं लग रहा है। ओह, लग गया। अभी क्या जोड़ते हैं? अभी व्हील को जोड़ते हैं बच्चों। ओह, दूसरा वाला केबिन लेंगे अभी अपन। केबिन को कहाँ जोड़े बच्चों? ओहो, जुड़ गए। वाह, अभी लेंगे क्या? व्हील। बच्चों अभी व्हील जोड़ेंगे हम। अभी क्या जोड़ेंगे? रोलर। ओह नो, लग ही नहीं रहा है ये तो। बताओ बताओ कहाँ लगेगा? ये केबिन है बच्चों, इसको जोड़ते हैं। कहाँ पे जोड़ते हैं फ्रेम को? चलो फ्रेम जोड़ते हैं आपकी बात। ओहो, लग गया। वाह, चलो रोलर जोड़ते हैं। वाह, बुलडोजर बन गया अपना। वाह।